बाइक का इंडिकेटर वायरिंग कैसे करें, चलिए दोस्तों इस वीडियो में सीखेंगे। नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप अपनी बाइक के इंडिकेटर्स को सही तरीके से वायर कर सकते हैं। अगर आप अपनी बाइक के इंडिकेटर को अपग्रेड या नए तरीके से इंस्टॉल कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या क्या एक्सेसरीज रिक्वायरमेंट होगा। फर्स्ट 2 इंडिकेटर लाइट, देन बाइक का एक 12 वोल्ट फ्लैशर रिले, देन एक बाइक का बजर, एक बाइक का इग्निशन स्विच, एक बाइक का फ्यूज बॉक्स, देन बाइक का एक टर्न इंडिकेटर स्विच, बाइक का एक 12 वोल्ट बैटरी। चलिए दोस्तों इसी एनिमेशन वीडियो से देखेंगे कैसे बाइक का इंडिकेटर वायरिंग कर सकते हैं।